हेलो गाइस, वेलकम बैक टू द क्रेजी शो। आज हमने बना दिया गाइस यहाँ पर एक मिनी सिटी और इस सिटी के अंदर सब कुछ है। और आज इस मिनी सिटी के अंदर हम लोग करने वाले हैं इन छोटी छोटी गाड़ियों से मिनी कार रेस चैलेंज। कंटेस्टेंट आ जाओ, कंटेस्टेंट आओ भाई। गाइस आज मेरी टीम इन छोटी छोटी गाड़ियों को इस मिनी सिटी के अंदर चलाने वाली है। ये गाड़ियां देखने में गाइस भले ही छोटी लग सकती हैं, लेकिन ये बहुत ही पावरफुल गाड़ियां हैं। तो देखते हैं गाइस कि कौन जीतता है इस रेस को, और जो जीतेगा इस मिनी कार रेस चैलेंज को वो द क्रेजी शो में 3 नंबर पा जाएगा। गाइस तो फटाफट से शुरू करते हैं। आप लोग वीडियो में लाइक का बटन जरूर से दबा दीजिए। गाइस एक चीज मैं आपको पहले ही बता दूं, इन गाड़ियों के साइज पे मत जाना भाई। ये गाड़ियां सही में बहुत तेज भागती हैं, अभी आपको पता लगेगा। ये वाली जो गाड़ियां हैं ये 1:64 रेशियो की कार्स हैं, और ये जो गाड़ी है 1:47 रेशियो की कार है। यानी कि जैसी असली गाड़ी होती है इसका साइज उससे 64 गुना कम है। और मैं चाहूं तो सारी गाड़ियों को सिंगल अपने एक हाथ में ले सकता हूं, 5 गाड़ियों को। हालांकि रिमोट जो है वो छोटे नहीं है गाइस, रिमोट इनके कुछ इस तरीके के हैं, ये रिमोट के अंदर ऐसे फिट हो जाती है। तो जो कौन सी गाड़ी रिमोट के अंदर जो है उसकी पार्किंग होती है। गाइस अब आपको सिटी दिखाते हैं। ये एक मिनी सिटी है जो कि हमने डिजाइन करी है। गाइस यहाँ पर स्टार्टिंग पॉइंट है, यहाँ से रेस स्टार्ट होगी। और पूरी सिटी के अंदर वैसे तो बहुत सारी चीजें हैं, टेढ़े मेढ़े रोड है, चौराहे हैं, सर्कल्स हैं, नदी नाले भी हैं, बीच में एयरपोर्ट भी है ना, पेट्रोल स्टेशंस भी हैं, वहां एम्बुलेंस वो फायर ब्रिगेड की गाड़ी भी खड़ी है, पेड़ पौधे भी हैं, जानवर भी आ गए हैं कई सारे, वो आपको सारे अभी दिखाते हैं। इस सिटी के अंदर 4 फ्लैग्स लगे हुए हैं जो कि है रेड, ग्रीन, ब्लू, रेड। इन चारों फ्लैग्स को तुमको क्रॉस करके आना है, इनके बगल वाली रोड को। रेस यहां से स्टार्ट होगी। पहला जो फ्लैग है वो है रेड, RGB में चलेगा, तो पहला रेड आएगा। रेड फ्लैग को क्रॉस करना है यहां से। अब यहां से बंदा इस तरीके से भी जा सकता है गाड़ी, या फिर इस तरीके से भी वहां जा सकती है। रेड के बाद में आएगा नेक्स्ट फ्लैग ग्रीन, यानी कि वहां से यहां तक की दूरी तय करनी है, वो ऐसे घूम के भी आ सकती है, कैसे भी आ सकते हैं उसमें। रेड ग्रीन, उसके बाद में आएगा ब्लू फ्लैग। ब्लू फ्लैग यहां पर लगा हुआ है जो कि सर्कल पर है, और जो इस सर्कल पर आएगा उसको सर्कल के एक राउंड अबाउट कंप्लीट भी करने हैं। उसके बाद में लास्ट जो फ्लैग है, 4th फ्लैग, वो है यहां पर वापस से रेड। तो इस वाले रोड को भी क्रॉस कर जाना है। ये 4 फ्लैग्स तुमको क्रॉस करने हैं। कोई रूल मतलब कोई रूट फिक्स नहीं है, तुम कहीं से भी आ सकते हो, कहीं से भी जा सकते हो। दिमाग लगाओ कि कौन सा रास्ता छोटा पड़ेगा, कौन सा जल्दी कवर होगा। एक कंडीशन है, यहां पर एक गेट है बड़ा, इस गेट के अंदर से गाड़ी क्रॉस करनी चाहिए है। अगर इसमें से नहीं करी तो तुम्हारी रेस कंप्लीट नहीं मानी जाएगी, और जो सबसे कम टाइम लेगा पूरे रेस में वो बन जाएगा इस चैलेंज का विनर। उसको मिलेंगे 3 पॉइंट, सेकंड पोजीशन वाले को मिलेंगे 2 पॉइंट, थर्ड पोजीशन वाले को मिलेगा 1 पॉइंट, और उसके बाद वालों को कुछ नहीं मिलेगा। गाइस सबसे पहले कंटेस्टेंट डिसाइड करने पड़ेंगे कि कौन कौन इस चैलेंज के अंदर पार्टिसिपेट करेगा। तो तुम लोग एक काम करो, तुम लोग यहां से बाहर चले जाना। मैं इस पेपर के ऊपर कुछ लाइनें बना रहा हूं और उस पर कुछ नंबर लिख रहा हूं ऐसे। उनमें से कुछ लाइंस लिखी होंगी, तुमको अपनी अपनी लाइन चूज कर लेनी है। जिसकी लाइन में प्ले आएगा वो खेलेगा, जिसके में नहीं आएगा, जिसका खाली आएगा वो बाहर हो जाएगा। 5 कंटेस्टेंट जो है इसमें चूज करेंगे, क्योंकि हमारे पास में गाइस 5 गाड़ियां हैं कुछ इस तरीके की छोटी छोटी सी। ठीक है, तो तुम लोग यहाँ से बाहर जाओ, जल्दी से जाओ जाओ बाहर जाओ, फटाफट भागो बाहर भाई बाहर। कैमरा वाले क्या अंकित तो देख लेगा। ओ अंकित तू भी जा। हाँ ये लोग भी है। मेरे को मेरा फोन दे दो, फोन दे दे। अरे फोन। अरे यार हमारा क्यों मतलब हम शूट भी ना करें यार। नहीं कुछ भी नहीं हुआ, तो मत पार्ट मिल लोगे फिर इसमें। अरे गाइस सारे लोग बाहर जा चुके हैं, टोटल अभी 7 लोग हैं। आज विकास आया नहीं है, ठीक है, तो विकास का नाम मैं नहीं लिखूंगा। मुझे 7 यहाँ पर सर्कल बनाने हैं, जिनमें से 5 सर्कल के अंदर मैं जो है टिक मार्क रखूंगा। 2 3 4 5 6 और 7, तो इनमें से टिक मार्क लगते हैं रेंडमली। तो गाइस मैंने 7 सर्कल्स यहाँ पर बना दिए हैं। 1 2 3 4 5 के अंदर टिक है। ये वाला खाली है, ये वाला खाली है। ये 2 जो लोग चूज करेंगे वो लोग इस चैलेंज में नहीं खेलेंगे। अरे आ जाओ भाई, अब देखते हैं कि कौन सा वाला सर्कल चूज करता है। आ जाओ। और गाइस ये बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसका नंबर आएगा ना वो पूरे चैलेंज को उलट-पलट कर सकता है। अरे वो चूज करते हैं, लाइन चूज, इसको हिलाना कोई भी। भाई सब लोग अपनी अपनी लाइन उठा रहे हैं, चूज करो लाइन। एक और बची है। गाइस सारे लोगों ने अपनी अपनी पोजीशन बुक कर ली है। ये देखो सारे कैसे उलझ रखे हैं। अब
5 लोगों की किस्मत का फैसला होने वाला है इसमें और 2 लोगों की किस्मत फूटने वाली है। इनको नहीं पता गाइस, लेकिन आपको पता है। इसको हटाते हैं, रिवील करते हैं, कोई नहीं हिलेगा अपनी जगह से। कौन नहीं आया? ये नहीं है और ये बाहर है। शशि बाहर है, राहुल बाहर है, बाकी ये 5 लोग गाइस इन हैं। तो यानी कि इस चैलेंज में पार्टिसिपेट करने वाले हैं हरदीप, मोहित, बबलू, अंकित और करतार। शशि बाहर, राहुल बाहर। अब किस्मत ही ऐसी, मैं क्या करूं? और ऐसे क्या देख रहे थे? तो ज्यादा चैलेंज नंबर आया वंडरवर्ल्ड में जिक्र आया राह के नाम का। इसका क्या बेचारे हैरी का क्या? बड़ी मुश्किल से हैरी का नंबर आया गाइस आज। जिंदगी में पहली बार लगा था कि मेरे पास भी अपनी खुद की गाड़ी होगी, लेकिन वो भी नहीं है। गरीब का गरीब ही रह गया। सारे गाड़ी वाले हैं। देखो आज फाइनली मैंने मेरी नई कार की डिलीवरी ले ली। गाइस ये गाड़ी छोटी सी है, रिमोट के अंदर आ जाती है, लेकिन आपको चला के दिखाते हैं कि कैसी चलती है। पीछे एक बटन है इसके अंदर, ये देखो। और अरे दब गया मेरे से बटन गाइस, अभी चल भी गई थी। यहाँ पर टाइप सी चार्जिंग है, इसके अंदर कोई सेल बैटरी नहीं डलती है। और गाइस ये जो सारी की सारी गाड़ियां हैं, ये क्रेजी नोज की गाड़ियां हैं। आपको क्रेजी नोज की वेबसाइट और ऐप के ऊपर मिल जाएंगी, आप इनको खरीद भी सकते हो वहां से। भाई मस्त चलती है भी, आप देखना कितना मस्त। और ये अपनी खुद की गाड़ियां गाइस, अपने ब्रांड की गाड़ियां। तो इसको मैंने यहाँ पर रखा और आप देखना स्पीड, ये देखो भाई, छोटी सी गाड़ी। ओ भाई इतनी पावर है कि गाड़ी से खुद से कंट्रोल नहीं होती। और गाइस एक खास बात इन गाड़ियों के बारे में बताऊं, इन गाड़ियों के अंदर सर्वो मोटर्स हैं, स्टीयरिंग में भी और साथ में जो चलाने वाली मोटर है, जो मेन मोटर है उसमें भी। सर्वो का मतलब ये है कि इसकी स्पीड और साथ ही साथ स्टीयरिंग बहुत ज्यादा एडजस्टेबल है, जो कि बड़ी वाली आरसी कार्स में भी नहीं आता है। कैसा है मैं आपको दिखाता हूं। अगर मैं ट्रिगर को जरा सा दबाता हूं तो देखना गाड़ी धीरे धीरे चलेगी, एकदम कम स्पीड है। अगर पूरा दबाता हूं तो गाड़ी तेज हो गई। सेम ऐसा ही स्टीयरिंग के साथ में भी है, इससे स्टीयरिंग कंट्रोल होता है सब गाड़ियों का। इस तरीके से करूंगा तो पूरा स्टीयरिंग घूमता है, लेकिन अगर मैं स्टीयरिंग को थोड़ा सा चलाऊंगा, पास से दिखाऊं तो देखो गाइस स्टीयरिंग थोड़ा थोड़ा घूमेगा, ये देखो धीरे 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 धीरे, ये देखो। और अगर इधर घुमाऊंगा तो धीरे धीरे, मतलब पूरा कंट्रोल है मेरे पास में। चाहूं तो मैं पूरा एकदम से भी घुमा सकता हूं मुझे इस तरीके से, और धीरे धीरे भी घुमा सकता हूं, ताकि डायरेक्शन पे ज्यादा कंट्रोल मिले। इसका मैं आपको प्रैक्टिकल यूज दिखाता हूं। अगर मैं चाहूं तो गाड़ी को धीरे धीरे चला सकता हूं कुछ इस तरीके। देखो अब धीरे चल रही है, बिल्कुल धीरे चल रही है, बिल्कुल स्लो स्लो चल रही है। अगर ऐसे पीछे लाऊं धीरे धीरे तो ये देखो धीरे धीरे पीछे ला सकता हूं, लेकिन अगर तेज चलाऊं तो ये देखो अब भागेगी गाड़ी, ये देखो अब भागेगी, ये देखो। और ऐसे ही गाड़ी को मैं छोटी जगह पर भी घुमा सकता हूं कुछ इस तरीके से। अब इतनी जगह पर घूम रही है, और अगर मैं इसको कम घुमाऊं तो देखो तो बड़ा सर्कल कवर करेगी गाड़ी। गाइज इस एक गाड़ी का साइज थोड़ा सा बड़ा है, क्योंकि ये 1:47 है और ये और भी ज्यादा करतब कर सकती है। लेकिन ये किसकी किस्मत में आएगी वो अभी अच्छा तेरी अच्छी है किस्मत सबसे। हाँ अभी गाइज जो है सबका डिसाइड कर देंगे। रिमोट को ऑन करते हैं और देखना इसके अंदर भी वही सर्वो है। देखो अगर मैं चाहूँ तो इसको धीरे धीरे भी चला सकता हूँ एकदम इस तरीके से। देखो देखो कैसे मस्त असली गाड़ी की तरह चलती है भाई गाड़ी। छोटी सी गाड़ी की स्पीड देखो आप, देखो। और ये स्टंट भी करती है भाई गाड़ी। भाई अभी भी गाड़ी ड्रिफ्ट मार रही है, देखो ड्रिफ्ट मार रही है। और वैसे हमारी इस फर्श के ऊपर ज्यादा ही ग्रिप है, तो इस वजह से ड्रिफ्ट ढंग से नहीं मार पा रही है। भाई 5 गाड़ियां यहाँ पर है। सबसे पहले तुम लोग अपनी अपनी गाड़ी चूज कर लो, कौन कौन सी लेगा। उठानी नहीं है। BMW। भाई BMW पे ज्यादा लोग जा रहे हैं, करता ट्रक पे जा रहा है। बबलू क्या लेगा, इतनी दूर से मत बता, पास आ गया। अच्छा यही लेगा, यानी 3 लोग ये लेना चाहते हैं। हैरी वो लेना चाहता है। एक काम कर लो, तुम ऐसे कर लो, जो पहला आएगा उसको पहले चूज करने का मौका दे देंगे। चलो एक बंदा चाहिए, कोई नहीं आया, दोबारा करूं, करते रहो जब तक नहीं आए। आ गया भाई मोहित आ गया पहला, और मोहित ने ले लिया पहली गाड़ी ये वाली। चलो सेकंड पर्सन, चलो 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 भाई सेकंड चॉइस बबलू को मिलेगी इसमें से। क्या लेगा बबलू? बबलू ने ले लिया भाई ये वाला ट्रक, जो करतार कह रहा था ना वो वाली गाड़ी है ये ट्रक है छोटा सा। क्यों होगा गुस्से में, वो जीता है बबलू। चल भाई साइबर ट्रक है, तीसरा करतार है। साइबर ट्रक है ये। हाँ ये सेकंड सबसे बड़ी गाड़ी थी। हाँ ले तो ले, ये वाली लूंगा। करतार ने बड़ी वाली ऐसी उठा ली है, ब्लैक कलर वाली। हमारा करवाओ अब मेरा है भाई हरदीप है मतलब 4th पोजीशन पे। कौन लेगा, क्या लेगा? भाई हैरी ने ग्रीन वाली गाड़ी ले ली और अंकित को मिली है ये वाली गाड़ी लास्ट वाली। चलो अब जो तुम्हारा चलाने का ऑर्डर है वो रिवर्स ऑर्डर में आएगा। जो 5th नंबर था वो सबसे पहले चलाएगा, तो अंकित सबसे पहले चलाएगा। आजा अंकित शुरू करते हैं। आजा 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 आजा, मजा बहुत सारा आने वाला गाइस। छोटी सी गाड़ी पूरे ट्रैक के ऊपर रेस करेगी और ऐसे भी जा सकती है गाड़ी। और अभी ट्रैक की अगर बात करें, आपको एक बार ट्रैक भी दिखा देता हूँ गाइस, इधर आओ। ट्रैक के ऊपर यहाँ घास काटने की मशीन है, रोड पर गाड़ियां चल रही हैं।
अरे डीजे है क्या ये? ठीक है गाइस, यहाँ पर पार्किंग है जिसमें गाड़ियां बस वगैरह खड़ी हुई हैं। पार्किंग देखो, निशान भी लगा हुआ है। यहाँ पर सीमेंट मिक्सिंग वगैरह का ट्रक जा रहा है, इधर जेसीबी जा रहा है। और ये शेर कैसे आ गया इसमें? लेपर्ड आ गया। क्या है, चीता है, लेपर्ड है? जंगल में रखो इसको, रोड पे आ गया भाई शेर को। ये देखो, ये भालू आ गया। अच्छा ये तो जंगल में ही है गाइस। भालू को झाड़ी के पीछे छुपा देते हैं ताकि दिखे नहीं किसी को। छोटी छोटी गाड़ियां भी रोड पर चल रही हैं, ये भी इनको मिलेंगी। यहाँ पर एयरपोर्ट है जिस पर एक प्लेन अभी टेक ऑफ कर रहा है, दूसरा टेक ऑफ करने के लिए पीछे खड़ा हुआ है। हेलीकॉप्टर वगैरह खड़े हैं, यहाँ पर छोटे हेलीकॉप्टर खड़े हैं, ड्रोन भी खड़े हैं। यहाँ पर इधर तो रक्षा के लिए भाई टैंक भी रखे हुए हैं। एक हेलीपैड है, उसके ऊपर एक हेलीकॉप्टर खड़ा हुआ है। ये वाले तो पार्क थे। यहाँ पर मेट्रो भी आ रखी है, लेकिन मेट्रो लाइन पर खड़ी हुई है और कुछ डेकोरेशन वगैरह है। तो यहाँ पर फायर ब्रिगेड डिपार्टमेंट है और फ्यूल का डिपार्टमेंट है, यानी कि तेल वगैरह भरवाने के लिए। जू के अंदर आपको मुर्गा है, शेर है, यहाँ पर आपका क्या बोलते हैं इसको, गैंडा है गाइस। और यहाँ पर भी रोड पर गाड़ियां चल रही है। इधर पर भी भालू घूम रहा है। यहाँ पर एक गेट है और इस गेट में से निकलना जरूरी है, जिसके ऊपर गांधी जी खड़े हुए हैं। अरे मैं हूँ गए तो पीछे से गांधी जी दिख रहे हैं बिना शकल के। गांधी जी कैसे, जब शकल ही नहीं है तो? अरे पीछे जैसे लग रहा है गांधी जी है भाई। ऐसे देखो, ऐसे रखूंगा तो ऐसा लगेगा ना गांधी जी है, लेकिन मुझे नहीं दिख रहा था सामने से कि मैं हूँ। यहाँ पर जो है कुछ कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है, जेसीबी वगैरह चल रहा है। ठीक है, बाकी तुमको 4 फ्लैग RGBR, रेड ग्रीन ब्लू रेड, इन 4 फ्लैग्स को इसी ऑर्डर में ही क्रॉस करना है और गेट में से निकलना है। इतनी कंडीशन है। रेस जो है वो खत्म होगी यहाँ पर जाके। इस वाली लाइन को जो क्रॉस कर देगा वो जीत जाएगा। चलो भाई, सबसे पहले अंकित शुरू करेगा। आजा अंकित, लगा तेरी गाड़ी। अंकित लगाएगा अपनी गाड़ी, इसके ऊपर ला। हाँ, इसके ऊपर रख गाड़ी को। किधर से ले जाएगा? ऐसे भी जा सकता है, ऐसे भी जा सकता है, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। अंकित ऐसे जाने ही कह रहा है भाई। अंकित अपनी गाड़ी ऑन कर रहा है। ये इसकी गाड़ी ऑन हुई, लाइट जली। रुक जा, टाइमर लाता हूँ, टाइमर भाई इस चीज में मतलब कार रेस में मैं वैसे हर बार आता हूँ, लेकिन इस बार मैं जीतने की कोशिश करूंगा क्योंकि मेरे को चाहिए 3 पॉइंट। और अगर तुम गाड़ी को टच करते हो तो 5 सेकंड एक्स्ट्रा एज ए पेनल्टी ऐड होगी। ध्यान रखना सब लोग। गाड़ी को अगर तुमको एडजस्ट करना है, टच करना पड़ गया, हाथ लगा, 5 सेकंड एक्स्ट्रा ऐड है पेनल्टी की। ठीक है, करे शुरू। यस, चलो भाई शुरू करते हैं अंकित की रेस इन 3, 2, 1 एंड गो। भाई शुरू हो गई अंकित की रेस। बहुत धीरे धीरे चल रही है गाड़ी इसकी। दूसरी गाड़ी को टक्कर मार दी। क्या कर रहा है, इतना स्लो चलेगा? 6 सेकंड हो चुकी है भाई। गया अंकित आगे, बाहर गया और रोड चलना है। वापस आ रोड पे आ। रोड पे आ। सर्वो से कंट्रोल कर। 17 सेकंड हो गए गाइस, कहीं नहीं बढ़ पाया अंकित। इतना स्लो चलेगा क्या? कैसे झटके ले लेके चला रहा है भाई। पहला रेड फ्लैग अंकित जो है वो क्रॉस करने वाला है। पहला रेड फ्लैग क्रॉस कर दिया। 34 सेकंड हो चुके हैं ऑलरेडी। अंकित ज्यादा रोड से बाहर मत हो। बहुत धीरे चला रहा हूँ, फिर भी तेज चल रही है यार, मैं क्या करूँ? अरे यार 53 सेकंड हो चुके हैं गाइस। 53 सेकंड्स। ओए करता, टच मत कर भाई। ग्रीन फ्लैग अंकित ने क्रॉस कर दिया है। अब इसको जाना है ब्लू फ्लैग और राउंड अबाउट करना है। 1 मिनट 20 सेकंड का टाइम हो चुका है और अब झटके ले लेके चल रहा है। चाहे जिसको टक्कर मार रहा है। अरे बहुत तेज चलती है यार ये। अरे तो कंट्रोल करना उसको, ऐसे झटके देगा भाई। इसकी स्ट्रेटेजी बिल्कुल गलत है, झटके ले लेके चला रहा है। देखो कोई मतलब नहीं है ऐसे चलाने का। इसका लाइसेंस रद्द कर दो। अरे यार अंकित, हम बोर हो जाएंगे ऐसे। 2 मिनट होने वाली है। 1 मिनट 50 सेकंड हो चुके ऑलरेडी। क्रॉस हो गया भाई। राउंड अबाउट इसने कर लिया है। अब इसको गेट में से निकलना है और रेड फ्लैग पे आना है और इसकी रेस खत्म हो जाएगी। देखते हैं कितना टाइम लेता है। 2 मिनट 1 सेकंड कंप्लीट होगी इसकी। 2 मिनट। अब ये गेट में से निकालने वाला है गाइस। ये गेट में से आई इसकी गाड़ी बाहर, इतना स्लो। और भाई ये आ गया अंकित। रेड फ्लैग। ओए नहीं, सही ढंग से कर। रोड पे आगे कर। हाँ भाई, बहुत छोटी जगह घूम जाती है, इसकी गलती नहीं है। और गाड़ी देखो आप कितनी क्यूट लग रही है यार। चलो अब कर दिया गाइस रेड फ्लैग इसने क्रॉस। कितनी कहाँ भगा रहा है? 2 मिनट 36 सेकंड हो चुके हैं भाई। अब जो अंकित है वो फिनिश करने वाला है, लेकिन टाइम बहुत ले चुका है। देखते हैं 3 मिनट से पहले फिनिश कर पाएगा कि नहीं कर पाएगा। तो अंकित रोड पे चला और 2:47, 2:48। अरे उधर जाना यार, किधर जा रही है ये? लेके जाएगी। 3 मिनट 5 सेकंड, 3 मिनट 6 सेकंड, 3:08, 3:09, 3 मिनट 10 सेकंड पे फिनिश हुई है भाई। 3 मिनट 10 सेकंड लगाई है इसने इस रेस को कंप्लीट करने में। हालांकि गाइस आपको फिर से बता दूं, क्या हो गया? घूमने में बहुत ज्यादा दिक्कत करती है। दिक्कत नहीं करती, तुझे प्रैक्टिस नहीं करी तूने। वो इतनी मस्त चलती है गाड़ी, बहुत तेज भागती है भाई। 3 मिनट 10 सेकंड में फिनिश करी है इसने। टच एक बार भी नहीं किया। स्क्रीनशॉट ले लेता हूँ। चलो नेक्स्ट किसका नंबर है भाई? अब है हैरी की बारी। क्या लगता है कितनी देर में चला देगा? 2 मिनट में। 2 मिनट में अंकित से कम टाइम में चला देगा। 2 मिनट में। चलो भाई शुरू करते हैं हैरी की रेस इन 3, 2, 1 एंड गो। ओ भाई अंकित से तो तेज है, लेकिन आगे पीछे भटक गया। बहुत तेज चल रही है गाड़ी। चलाएगा क्या? 2 मिनट में कर दिया ना। मैं अपने 2 पॉइंट और दे दूंगा तेरे को। और बता
भाई हैरी जो अभी यहीं आगे फंस गया, 18 सेकंड हो चुके हैं यहीं की यहीं। भाई ये सारे लोग एक ही गलती कर रहे हैं, ये गाड़ी को धीरे नहीं चला रहे, भगाने के चक्कर में चाहे जहां जा रही है इनकी गाड़ी। तभी तो मैं धीरे चला रहा था। नहीं मैं गाली नहीं दे सकता। नहीं गाली नहीं देना। मेहनत वाला चैलेंज सही रहता है मेरे लिए तो। भाई इसकी जो गाड़ी है वो यहीं आके फंस गई है, कंट्रोल नहीं करनी आ रही। अरे पीछे पीछे ले, पीछे पीछे ले। भाई एक बार टच कर दिया है ने, एक बार टच कर दिया है और रेड वाला फ्लैग जो है वो क्रॉस कर दिया है। अरे शहर में टक्कर मत मार। भाई हैरी से कंट्रोल नहीं हो रही गाड़ी, बिल्कुल ही नहीं हो रही है। जैसे भी ट्रक सबको मारा है। कहाँ से आ गया? अरे आ जान दो उसको, आ जान दो उसको। अरे कहाँ जा रहा है? बाहर है ये ट्रैक, वहां नहीं है ट्रैक। अरे कहाँ जा रहा है? 2 बार टच कर लिया। सर्कल पे जाना है, उस सर्कल पे। ओ भाई अब तो स्पीड पकड़ी, कभी कभी तो बहुत तेज भगाता है। उस सर्कल पे जाना है। 1 मिनट 49 सेकंड हो चुके हैं भाई। घूम गया सर्कल? नहीं घूमा। अरे मान लिया मैंने, मान लिया। 2 मिनट 29 सेकंड में वही की वही घूम रही है। अरे वापस आ गई, वापस आ गई गाड़ी यहाँ पे। हाँ। अरे गेट आराम से हैरी, आराम से। भाई हैरी जो है वो प्रेशर फील कर गया, मेरे को लगता है 2 मिनट 50 सेकंड हो चुके हैं ऑलरेडी। और अरे मुंह तो उधर है गाड़ी का, लेकिन क्या करे, गेट में नहीं घुस रही है तो। ओ घुस गई, एकदम से आ गई ये गाइस। 3 मिनट 10 सेकंड हो चुके हैं। अब रेड फ्लैग पे जाना और वहां से फिनिश करना। और अंकित आगे हो गया। कहाँ लेके जा रहा है? पहले बचा ले अंदर आने से। ओ भाई साहब, भाई क्या करे। ये गाड़ी है ना, ये इतनी ज्यादा क्विक है, समझ में ही नहीं आता है ना। और जो नया बंदा है जिसने कभी नहीं चलाई, उसके लिए थोड़ा सा मुश्किल है और हैरी को कंट्रोल करना आ ही नहीं रहा। आगे रख सकते हो आप। कहाँ गई? बाईपास कोई नहीं, मान लिया। अरे रोड में चलती है, अब तो हो गई थी सीधी। अरे बैक में चला ले। नहीं क्रॉस नहीं करी इसको क्रॉस, इस पे चढ़नी चाहिए गाड़ी, इस पे चढ़नी चाहिए। और अब चढ़ गई। चलो 3 मिनट 56 सेकंड में हैरी ने कंप्लीट किया है। भाई रोड इसलिए बना है ताकि दूरी तय हो सके। इसकी गाड़ी जंगल के आर पार जा रही है। सब में ठोकी है इसने गाड़ी। चलो भाई अब बबलू की बारी है। हैरी जो है वो अभी अब सबसे पीछे हो गया इस रेस के अंदर। 3 मिनट 56 सेकंड का टाइम लिया हैरी ने। इससे घटिया क्या कर सकता है? मैं ये कह रहा था 2 मिनट में कर देता ना, मैं 2 पॉइंट हो देता अपने। मेरे को तू भी 3 में ही करके बैठा है। भाई कैसी लगी आगे स्वाद? ये कह रहा था ना। चलो अब बबलू, गाइस बबलू चलाएगा। अब बबलू से मुझे उम्मीदें हैं कि बबलू जो है कुछ कर सकता है। रेडी है बबलू? यस। भाई बबलू की रेस शुरू करते हैं। 3, 2, 1 एंड गो। खड़ी आ गई। अरे नहीं, दिमाग लगाओ चला रहा भाई। देखो बबलू सही चला रहा है। बबलू गलत रोड पे तू। चल 8 सेकंड में। अब तक तो सबसे आगे लग रहा है, मुझे लग रहा है 8 सेकंड में। भाई ये गाड़ी जो है ना, इसको ट्रैक पे चलाने में दिक्कत आती है। जिसकी प्रैक्टिस होना वो तो गाड़ी को ऐसे भगाएगा फॉर्मूला 1 की तरह, लेकिन बिना प्रैक्टिस के यही हाल होता है। दूसरी गाड़ी में टक्कर मारी, लेकिन बबलू 25 सेकंड में पहुंच चुका है रेड फ्लैग के पास में और इसने रेड फ्लैग को क्रॉस कर दिया है। बबलू सही चल रहा है भाई अब तक, और अब ट्रैक पे आ रहा है, रोड पे चल रहा है मस्त। ये निकली इससे आगे, अब इस रोड पे आना है इसको ग्रीन फ्लैग के पास में। और आ गया यार भाई, आ गया। ये देखो भाई ग्रीन फ्लैग क्रॉस कर दिया सिर्फ 48 सेकंड में। अब इसको राउंड अबाउट क्रॉस करना है। अब भटकाया जाके थोड़ा सा ये भी। अरे भाई बबलू शांति से चल रहा है, ये बात है, धीरे धीरे जाके करता है, सोच समझ के चला रहा है गाड़ी। और पहला मुझे सेंसिबल कंटेस्टेंट लगा है जिसको एक्चुअली में जीतना है। राउंड अबाउट घूमना बबलू को, घूम गया भाई, सर्कल घूम गया बबलू। अब बबलू तेरे को यहाँ आना है इस रेड फ्लैग के पास। रोड आना है लेकिन सीधा नहीं आना है, रोड। 1 मिनट 27 सेकंड। बबलू यहाँ से शुरू कर, यहाँ आना पड़ेगा तेरे को, आना ही पड़ेगा यहाँ पे। 5 सेकंड खराब करवाती कमी में। और बबलू के 5 सेकंड की पेनल्टी भी है। चलो भाई चलो। अब उधर क्यों गया है? उसमें गेट में अच्छा गेट छोड़ दिया था इसने। भाई गेट में घुसाना जरूरी है, कंडीशन है। मत दिलाओ मुझे। अब देखें बबलू इसमें डालता है कि नहीं डाल पाता है। डाल बबलू डाल। भाई गाड़ी क्विक है बहुत। कितना तेज चलाया। 2 मिनट 26 सेकंड। अरे तो उससे पीछे रह जाएगा अंकित से। 2 मिनट 30 सेकंड। 2 मिनट 33 सेकंड। और फिनिश लाइन नहीं क्रॉस हुई है अभी भी लाइन क्रॉस नहीं हुई है।
फिनिश लाइन पे नहीं आ रही गाड़ी इसकी, अभी भी नहीं आई है। 2 मिनट 41 सेकंड, अभी भी नहीं आई है। क्रॉस करा उसको बबलू, भाई यहाँ पे क्या हो रहा क्रॉस करा ना ढंग से यहाँ यार। पे क्या हो रहा भाई? उधर से आया तो उधर से आएगा ना फिनिश। 2 बार टच कर दिया, 2 मिनट 53 सेकंड फिनिश। 2 मिनट 54 सेकंड बबलू को लगे हैं। और टच कितनी बार किया इसने? 2 बार, यानी कि बबलू के 10 सेकंड और ऐड किए जाएंगे, यानी कि 3 मिनट 4 सेकंड में बबलू ने रेस फिनिश करी है टोटल। हैरी के हाथ लगाने वाले हमने नहीं गिने, लास्ट में गिन लेंगे। अगर इसको तुमको थोड़ा सा प्रैक्टिस करते तुम और थोड़ा दिमाग लगाते तो ये ऐसे भागती है जैसे कोई नहीं भागती है। में घुसने की पेनल्टी दो यार। क्यों दूं? अब कौन आएगा भाई नेक्स्ट? करतार। भाई अब करतार की बारी है, देखते हैं करतार कितना टाइम लेता है गाइस। मुझे करतार से थोड़ी सी उम्मीदें और ज्यादा हैं बबलू के कंपैरिजन में भी। भाई अब करतार चलाएगा अपनी गाड़ी। करतार की ये वाली गाड़ी है, छोटी सी ब्लैक कलर की एसयूवी है, और अब बड़ी गाड़ी आ गई है एक्चुअली में पिक्चर में। बबलू के जैसी ही गाड़ी है। लाइन पे पूरा लाइन पे। अरे क्या फर्क पड़ेगा उतने से यार। चलो गाइस करतार शुरू करेगा इन 3, 2, 1 एंड गो। भाई करतार की स्टार्ट हो चुकी है रेस। करतार दिमाग लगा चला रहा है। ओ भाई कितना 3 सेकंड में पहुंच गया करतार यहाँ पे। सोचो गाइस, टेक्निक ये होती है। और देखो मुझे लगता है ये 10 सेकंड में तो फ्लैग क्रॉस कर देगा। 11, 12 सेकंड में फ्लैग क्रॉस कर दिया। अब ग्रीन फ्लैग पे आना है इसको। भाई अब जो है रेस वो थोड़ी सी ढंग से होने लगी। ग्रीन फ्लैग क्रॉस हो गया 25 सेकंड में। राउंड अबाउट लेना है और ब्लू फ्लैग पे जाना है। 30 सेकंड हुए अब तक टोटल। भाई करतार इसमें फुल स्कोर कर सकता है अगर घबराएगा नहीं तो। गाड़ी कितनी मस्त चल रही है उसकी, पहली बार गाड़ी चली है ट्रैक के ऊपर। भाई 44 सेकंड हुए हैं, सिर्फ 44 सेकंड, 1 मिनट भी पूरा नहीं हुआ। हाँ गेट में से घुसा। भाई करतार जो है अब वो गाड़ी के पास चला रहा है, गेट में से एक बार में क्रॉस। 1 मिनट कंप्लीट हुई है अब तक। भाई इसको कहते हैं सही से गाड़ी चलाना। देखो कितना मस्त चल रही है गाड़ी। अब इसको सिर्फ फिनिश लाइन पे जाना है। रेड फ्लैग क्रॉस हो चुका है, लास्ट फिनिश लाइन है। 1 मिनट 9 सेकंड, 1 मिनट 11 सेकंड। भाई बहुत फास्ट क्रॉस किया है और डन। 1 मिनट 16 सेकंड में करतार ने रेस कंप्लीट कर ली है विदाउट टचिंग द कार, और इसीलिए करतार सबसे फास्ट है अब तक इस पूरी रेस के अंदर। अब लास्ट और आखिरी कंटेस्टेंट बचा है जो कि है मोहित, और मोहित के ऊपर डिपेंड करता है कि करतार इस चैलेंज को जीतेगा या मोहित जीतेगा। भाई अब पूरी की पूरी रेस मोहित के ऊपर टिक गई है। अगर 1 मिनट 16 सेकंड से जल्दी कंप्लीट किया तो जीतेगा, नहीं तो हार जाएगा। क्या लगता है कितने में कर देगा? तूने सबकी रेस देख ली इनकी। 1 मिनट में कर दूंगा। 1 मिनट में पूरी रेस कंप्लीट कर देगा। देखते हैं गाइस, इसकी गाड़ी का साइज भी थोड़ा सा बड़ा है लेकिन उससे फर्क नहीं पड़ता। कुछ एडवांटेजेस भी हैं इस गाड़ी के, दिखने में मस्त है, थोड़ी सी हैवी भी है, लेकिन घूमने में ज्यादा टर्न, मतलब ज्यादा इसकी टर्निंग रेडियस ज्यादा है तो ज्यादा जगह लेती है घूमने में। हालांकि बहुत बड़ी नहीं है, उनसे थोड़ी सी बड़ी है। रेडी है? करे शुरू। मोहित की रेस शुरू करते हैं। 3, 2, 1 एंड गो। भाई मोहित ने शुरुआत ली है, बढ़िया स्टार्टिंग ली है। स्लो स्लो चल रहा है लेकिन दिमाग लगा के चल रहा है। लेकिन ये लोग बिल्कुल नहीं भगा रहे, जहां मौका है वहां भी नहीं भगाते यार। 9 सेकंड हो चुके हैं, 10 सेकंड, 11, और करतार ने 12 में कर दिया था, इसने 14 में। फर्स्ट वाला रेड फ्लैग गाइस क्रॉस कर दिया है। अब गाड़ी में ठोकी, किस गाड़ी में? अरे उसको आगे आगे चलाई। अब जेसीबी में ठोकी, देख ही नहीं रहे तो ये उड़ा दिया, जेसीबी को उड़ाएगा ये। रोड से उतर गई, ग्रीन फ्लैग क्रॉस कर गई है भाई मोहित की गाड़ी 33 सेकंड में। करतार ने 25 में कर दिया था। अब जो है मोहित लेके जा रहा है इसको राउंड अबाउट की साइड में, लेकिन चल सही रहा है। इन दोनों ने ही गाड़ी को ठीक से चलाया भाई। छोटी सी गाड़ी कितनी क्यूट लग रही है गाइस। क्रॉस करते टाइम राउंड अबाउट घुमाया, गोला घुमा दिया इसने फ्लैग के चारों तरफ में। अब इसको जो है एक और फ्लैग क्रॉस करना है जो कि लास्ट है, जो कि रेड फ्लैग है, और साथ ही साथ में गेट में से घुसानी है। भाई यहाँ पर धीरे धीरे आ रहा है ये। अभी आ गया रेड फ्लैग के पास में, ये आ गया। रेड फ्लैग क्रॉस किया। मोहित तेरा वो बचा हुआ गेट अभी। 1 मिनट 11 सेकंड, 1:11, 1:15, 1:16, और इसी के साथ गाइस मोहित करतार जीत चुका है। और मोहित अपनी रेस अभी फिनिश नहीं किया, ये फिनिश 1 मिनट 24 सेकंड में मोहित ने अपनी रेस फिनिश कर दी है। और गाइस इसीलिए इस चैलेंज का विनर बनता है करतार। 1 मिनट 16 सेकंड में फिनिश करने वाला 1 मिनट 24 सेकंड में फिनिश किया है मोहित ने, और थर्ड पोजीशन पर रहा है बबलू 3 मिनट 4 सेकंड के साथ में। फोर्थ पोजीशन पे 3:10 के साथ में अंकित है, और लास्ट पोजीशन पर हैरी है जिसका नंबर नहीं आ रहा था। नंबर आके भी क्या कर लिया? मेरे को गाड़ी चलानी आती नहीं आती तो मैं खेत में कैंपर को कुदाता नहीं। एक दिन कैंपर को एक ऊपर एक टीला था, एक खेत था ऊपर, बीच में रोड था। ऐसे इधर खेत है, भी इधर रोड है, उधर दूसरा खेत है। हमने दूर से देखा कि ये कैंपर
रोड पे जैसे चलती है ऐसे कैसे गई? वो इस खेत में से उस खेत में कुदा दी नीचे 5-6 फीट ऊपर, और कैंपर जाके ऐसे पड़ी उसमें आगे, नीचे बोनट ऐसे पीछे ऐसे। फिर हमने उसको जेसीबी बुला के निकलवाया गाइस। अब एक बार मैं भी ट्राई करना चाहता हूँ कि कितनी देर में इस रेस को कंप्लीट कर पाऊंगा। भाई शुरू करते हैं, देखते। टाइमर चलाओ एक बंदा, टाइमर ऑन करो। मोहित टाइमर ऑन करेगा। चलो 3, 2, 1 गो। क्यूट, कितनी क्यूट है ना यार ये। बॉय को उड़ा दिया। बॉय 7 सेकंड में क्रॉस कर दिया पहला फ्लैग। अरे शॉर्टकट नहीं। भाई 20 सेकंड में क्रॉस हो गया दूसरा वाला भी। कितना टाइम हो गया बता? 30 सेकंड। राउंड अबाउट लेना है गाइस मेरे को, मतलब इसके चारों तरफ घूमना है कुल मिला के। ये ले लिया मैंने। इस बार मैं घबरा गया थोड़ा सा। 48 सेकंड। रिकॉर्ड टूट सकता है स्पीड से थोड़ी सी। 48। 52। भाई सिर्फ मुझे गेट में घुसाना बाकी है अब। 1-8। बोल। 1:17 सॉरी। 1 मिनट 17 सेकंड मैं कंप्लीट कर दिया। मैंने करतार के बराबर ही टाइम लिया है लगभग मैंने। रूट लंबा लिया है। हाँ यार, मेरे को उधर से इधर आना चाहिए था सीधा। तो भाई फाइनली चैलेंज के रिजल्ट्स आपके सामने आ चुके हैं। इस चैलेंज के अंदर विनर करतार रहा है, तो करतार को मिलते हैं 3 पॉइंट्स द क्रेजी शो में, और इसीलिए करतार के टोटल पॉइंट्स 5 + 3 इस वाले चैलेंज के। तो करतार के हो चुके हैं 8 पॉइंट्स, और करतार पूरी टेबल के अंदर टॉप पर आ जाता, लेकिन मोहित ने भी 2 पॉइंट ले लिए, तो मोहित के हो गए टोटल 10 पॉइंट्स, और इसीलिए मोहित आ चुका है पहले नंबर पर द क्रेजी शो की पॉइंट टेबल के अंदर। सेकंड पोजीशन पे आ चुका है करतार, और करतार के साथ 8 नंबर बबलू के भी हो चुके हैं 7 + 1 इस चैलेंज का। तो बबलू और करतार दोनों सेकंड पोजीशन पर एक साथ बैठे हुए हैं। फर्स्ट पोजीशन पर मोहित है, फिर उसके बाद बबलू और करतार हैं, उसके बाद में बाकी लोग आप देख ही सकते हो। हैरी को जो है 1 भी पॉइंट नहीं मिला, अंकित को 1 भी नहीं मिला इस वाले चैलेंज में। गाइस अभी 2 चैलेंजेस और बाकी हैं, और अभी भी तुम्हारे पास मौका है ऊपर आने का, एटलीस्ट सेकंड रैंक पर आने का तो मौका अभी भी तुम्हारे पास बढ़िया है। अच्छे से अगर करोगे तो अभी भी भाई कोई ना कोई और ऊपर आ सकता है, और पॉइंट टेबल चेंज हो सकती है। तो आप लोग बताओ कमेंट्स में कि आपके हिसाब से कौन 2 लोग होंगे जो कि फाइनल खेलने वाले हैं अब। ठीक है, आज के लिए इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।